विकास जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिए। विकास जी, दिल होना चाहिए, जिगर होना चाहिए, कि दिल होना चाहिए, जिगर होना चाहिए, आशिकी के लिए हुनर होना चाहिए, हुनर होना चाहिए। नजर से नजर मिलने पर इश्क नहीं होता। विकास जी, कि नजर से नजर मिलने पर इश्क नहीं होता, नजर के उस पार भी एक असर होना चाहिए, एक असर होना चाहिए। आई लव यू विकास जी।